हेलो गाइज, खांसी जुकाम का घरेलू नुस्खा 100%। आप जिसी के भी खांसी जुकाम हो उसमें गर्म पानी में अजवाइन डालना है, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा डालना है, थोड़ा सा नमक डालना है और इसकी आपको भाप लेना है 2-3 टाइम दिन में। किसी के भी खांसी जुकाम हो 100% गारंटी है, बच्चों के छोटे बड़ों के खांसी जुकाम ज़रूर मट जाएगी। घरेलू नुस्खा कैसा लगा लाइक फॉलो करना, कमेंट्स में ज़रूर बताना। बाय। मैं बच्चों को दे रही हूँ भाप, जुकाम हो चुकी है, प्रदूषण से बच्चों के